હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વધન પોથીનો પાઠ ચાર કથની ઓર કરની પાઠ ચારના સ્વધન પોથીના પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વયધન પોથીનો પાઠ ચાર કથની ઓર કરની सर्वप्रथम प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए आप विकल्पों में साचो जवाब शोधी ने लिखवा सवाल नंबर एक मनुष्य को अभिमान है अपने गुणों पर सवाल नंबर बे मोहल्ले के लोग सुबह शाम पार्क में टहलने लगे सवाल नंबर त्राम मनुष्य स्वयं को समझता है गुणों की खाण सवाल नंबर चार सज्जन फूल क्यों तोड़ते हैं पूजा के लिए सवाल नंबर पाँच पोते शब्द का अर्थ है पुत्र का पुत्र असमान आचरण करने वाला अनादर के पात्र बनता है सात कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए त्यारछी प्रश्न नंबर एक ब वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए वाक्य कौन कौने कहे लिखवा सवाल नंबर एक पूजा के लिए फूल तोड़ रहा हूँ तो अहियां तख्ती लगाने वाले सज्जन लोगों से कहते हैं सवाल नंबर बे भाई साहब बस में सिगारेट पीना मना है आपेल वाक्य एक यात्री बस कंडक्टर से कहते हैं त्रण तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूं यह मकान मालिक बच्चे से कहते हैं प्रश्न नंबर बे परिच्छेद को ध्यान से पढ़कर प्रश्न के सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए અહીંયા એક ફકરો આપેલો છે ફકરો વાંચવાનો છે સમજવાનો છે અને તેના આધારે આપણે પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે સવાલ નંબર એક સમય કે સદુપયોગ કા સીધા સાદા અર્થ હૈ સાચો જવાબ થશે ઉચિત સમય પર ઉચિત કાર્ય કરના બે ટાલમ ટોલ કરવાની આવશ્યકતા કિસે નહીં પડતી સમય કે પાબંદ વ્યક્તિ કો નહીં પડતી સવાલ નંબર ત્રણ મહાપુરુષેને સમય કો ક્યાં માના હૈ સચ્ચા ગુરુ માના હૈ चार इस परिच्छेद में आत्मसंतोष के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है आत्मतुष्टि का प्रयोग किया गया है पाँच शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए दूरस्थ तो ठीक करना छ देर आए दुरस्त आए कहावत का अर्थ क्या होता है थे पहुँचने में उम्मीद से ज़्यादा वक्त लगाया पर सकुशल आए त्यारबाद प्रश्न नंबर बे ब परिच्छेद के आधार पर प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक समय के अलावा क्या क्या वापस नहीं आ सकता है समय के अलावा बचपन वापस नहीं आ सकता मुंह में से निकले हुए शब्द कमान में से निकला हुआ तीर बंदूक में से निकली हुई गोली वगैरह चीज़ें वापस नहीं आ सकती है सवाल नंबर बे बुद्धिमान व्यक्ति क्या करता है बुद्धिमान व्यक्ति समय के पाबंद होते हैं वो अपना कार्य समय अनुसार करते हैं वह अपने समय का सदुपयोग करते हैं सवाल नंबर त्रौन समय की व्यावहारिक मान्यता क्या है समय की व्यावहारिक मान्यता यह है कि वह एक बार चला गया तो वापस नहीं आता इसीलिए उचित समय पर उचित कार्य कर लेना चाहिए वरना बाद में हमें पछताना पड़ता है सवाल नंबर चार गद्यांश को उचित शीर्षक दीजिए समय का महत्व बाद सवाल नंबर पाँच समानार्थी शब्द लिखिए टालमटोल तो घालमेल बे निकम्मा तो बेकार तर शिक्षक तो गुरुजी अथवा अध्यापक पांच लक्ष्य तो ध्येय त्यार नंबर छ विरोधी शब्द लिखिए एक सदुपयोग तो दुरुपयोग बे संतोष तो असंतोष तरण आरंभ तो अंत चार गुरु तो शिष्य थशे त्यार प्रश्न नंबर तरण निम्नलिखित परिच्छेद को फिर से लिखिए अँ एक फकरो आपेलो है ये फकरो वाँचवा है समझवा परिच्छेद ने फरी बार लखवाना है त्यारछी प्रश्न नंबर चार प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक बरसात के मौसम में पौधे लगाने से क्या फायदा होता है पौधे को विकसित होने के लिए हवा पानी और गर्मी की जरूरत पड़ती है बरसात के मौसम में बारिश होती है इसलिए पौधे को हवा पानी और गर्मी आसानी से मिल जाती है इसलिए बरसात में पौधा आसानी से बड़ा होता है सवाल नंबर ईश्वर ने मनुष्य को किन गुणों से संवारा है ईश्वर ने मनुष्य को सोचने की विचारने की और कल्पना करने के लिए मस्तिष्क दिया है उसने मनुष्य को अच्छे बुरे का निर्णय करने के लिए विवेक बुद्धि दी है वाणी का वरदान भी केवल मनुष्य को ही मिला है मनुष्य जैसा सुंदर शरीर किसी दूसरे प्राणी का नहीं है इस प्रकार ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है सवाल नंबर त्रौन बाग में टहलने से क्या लाभ होता है बाग में टहलने से हमारी सेहत अच्छी रहती है प्रातःकाल टहलने से न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक क्षमता भी बढ़ जाती है एवं तनाव दूर हो जाते हैं खास बात तो यह है कि इससे मधुमेह के रोग में भी लाभ होता है सवाल नंबर चार मकान मालिक क्यों हंसने लगा आज किराएदार से मकान मालिक किराया मांगने आया तो किराएदार ने अपने बच्चे को समझा कर भेजा तब बच्चा गया तो मकान मालिक ने उससे कहा कि तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ बच्चे ने टपक से जवाब दिया पिताजी ने कहा है कि वह घर पर नहीं है बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक हंसने लगा त्यार प्रश्न नंबर चार ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं फूल रंग बेरंगी होते हैं उनमें से मनभावनी सुगंध निकलती है फूल प्राकृतिक गहनों का काम करते हैं फूलों के तोरणों से स्थान और फूलों की मालाओं से मूर्ति की शोभा बढ़ जाती है फूलहार का उपयोग विशिष्ट व्यक्ति का सम्मान करने में होता है अपने इन गुणों और उपयोगों के कारण फूल सबको अच्छे लगते हैं बाद सवाल नंबर बे धूम्रपान वर्जित है यह वाक्य कहाँ कहाँ पर लिखा होता है धूम्रपान वर्जित है ऐसा बसों और रेलगाड़ियों जैसे सार्वजनिक वाहनों में लिखा होता है अस्पतालों सिनेमागृहों और दवाखानों में भी धूम्रपान न करने की चेतवनी दी जाती है बाग बगीचे पुस्तकालय प्रतीक्षालय धर्मशाला और सार्वजनिक शौचालय आदि स्थानों पर ऐसी पट्टियाँ लगी होती है सवाल नंबर त्रौ आप किन किन जगहों पर कतार में खड़े रहते हैं लोग ट्रेन सर्कस प्रदर्शनी और सिनेमा के टिकट के लिए राशन की दुकानों से राशन लेने के लिए भी लाइट या टेलीफोन के बिल भरने के लिए बस में चढ़ने के लिए शहरों में मॉल में की गई खरीदी का बिल चुकाने के लिए बैंक में लोग कतार में खड़े होकर पैसे जमा करते हैं या निकालते हैं त्यारबाद सवाल नंबर चार हम हंसी के पात्र कब बनते हैं जब हम आदर्श की बात तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता ऐसा आचरण करने से कभी सम्मान नहीं मिलता और हम हंसी के पात्र बनते हैं सवाल नंबर पाँच गलत ढंग से काम करने से क्या होता है गलत ढंग से काम करने से समय की बर्बादी होती है काम का बेहतर परिणाम नहीं मिलता एक ही काम को बार बार निरीक्षण करना पड़ता है जिससे मानव श्रम का व्यय होता है और वह काम फिर से करना पड़ता है सवाल नंबर छः सम्मान पाने के लिए आप क्या क्या करेंगे सम्मान पाने के लिए दूसरों को सम्मान देना चाहिए हम दूसरों का सम्मान करेंगे तो ही हमें सम्मान मिलेगा हमारी गलती हो तो हमें गलती मान लेनी चाहिए तो ही हम सम्मान के पात्र बन सकते हैं किसी भी कार्य को अच्छे से करने से हमें सम्मान मिलता है पढ़ाई में अच्छे गुण प्राप्त करने से सम्मान के पात्र बनते हैं बाद प्रश्न नंबर पाँच अ नीचे दिए गए विराम चिन्हों का प्रयोग इकाई के जिस वाक्य में हुआ हो ऐसे दो दो वाक्य ढूंढ कर लिखिए एक पूर्ण विराम ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है मनुष्य को कई गुणों से सम्मारा है આ રીતે તમે પૂર્ણ વિરામ કરશો અર્ધ વિરામ આદર્શ કી બાત કો કરે હૈ પર ઉપનાતે નહીં એક દિન કી વાત હૈબીજલી કે બિલ જમા કરને આ રીતે તમે અર્ધ વિરામનો ઉપયોગ કરી શકો છો મેં અહીંયા જે વાક્ય લખ્યા છે એ જ વાક્ય લખવા જરૂરી નથી તમે તમને મનગમતા કોઈ પણ વાક્ય લખી શકો છો ત્રણ યોજક ચિહ્ન માહલ્લે કે લોગ સુભામ पार्क में टहलने लगे यहाँ सुबह शाम बच्चे लीटी छे योजक चिन्ह छ आते जाते सब उसको पढ़ते कोई भी फूलों को नहीं तोड़ते चौथु छ अवतरण चिन्ह बसों में लिखा होता है धूम्रपान करना निषेध है सज्जन ने कहा मुझे ज्यादा समय तक थोड़े रुकना है मैं तो सामान लेकर चला जाऊंगा बाद पांच प्रश्न सूचक चिन्ह फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं त्यारद प्रश्न नंबर पाँच ब नीचे दिए गए वाक्य में सही स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए एक युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल और सहदेव पांच पांडव थे विराम अहरमचिन्हने लखीशूँ युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल और सहदेव पांच पांडव थे बीजू वाक्य है तेने लखीशू वेदांत कलकत्ता चला गया है तीजु वाक्य है कौन कहता है कि भारत विज्ञान में पीछे है चौथा वाक्य है राधा कृष्ण नाच रहे हैं राधा कृष्ण बच्चे योजक चिन्ह मुक्यो है पाँच चाणक्य ने कहा मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा अवतरण चिन्ह मुक्यो है त्यार प्रश्न नंबर छ शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य लिखिए एक सच्चाई जब पता चला तो पछताने लगता का वह है आर्तियतमे आपેલા શબ્દોને યોગ્ય રીતે ગોઠવી અને વાક્ય લખો જબ સચ્ચાઈ કા પતા ચલતી હે તો વહ પચતાને લગતા હે બીજો વાક્ય છે તે થશે ફૂલ તોડના મના હે ત્રીજો વાક્ય યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી લખીશુ પરિવાર વાલે સ્નેહની વર્ષા સે મન કો ગોદગુદાતે હે ચોથો વાક્ય થશે રામ લક્ષ્મણ ઓર સીતા વન મે ગયે त्याराद प्रश्न नंबर सात अ पुस्तकालय का उपयोग करके कहावतों का अर्थ लिखिए कहवत का अर्थ लिखवा है एक चोर चोर मोसेरे भाई एक जैसे लोग एक साथ रहते हैं बीजू है एक पंथ दो काज एक साथ दो लाभ प्राप्त करना त्रण जान बची लाखों पाए गुप्त परामर्श एकांत में करने पर भी सतर्क रहना चाहिए चार दीवार के भी कान होते हैं चुपके से बात सुन लेना पांच जिसका खाए उसका गाए जिससे लाभ उसी की तरफदारी तरकदारी जगह तरफदारी लक्ष्यों छोटा चो, मुंह बड़ी बात अनधिकारी द्वारा कही और गैर जिम्मेदारी की बात प्रश्न नंबर सात ब कहावतों के अर्थ के उचित विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए एक गुरु गुड़ चेला चीनी आपेली कहवतनों अर्थ से गुरु की योग्यता चेले से बढ़ जाना बे जान है तो जहान है त्यानो अर्थ अर्थतशे जान बचाना प्रथम कर्तव्य है जु चिराग तले अंधेरा त्यानो अर्थ अर्थत्य गुणी के घर अवगुणी चार जैसी करनी वैसी भरनी अर्थत उपरोक्त में से एक भी नहीं चौथु नेकी और पूछ पूछ तो अर्थ अर्थत भलाई करने के लिए किसी से क्या पूछना પ્રશ્ન નંબર આઠ સંજ્ઞાઓ કો જાતિવાચક ભાવવાચક ઓર સમૂહવાચક સંજ્ઞામાં વર્ગીકરણ કરવાનું છે અહીં કેટલીક સંજ્ઞાઓ આપીલી છે તો જાતિવાચક સંજ્ઞામાં આવશે હરિયાળી બીમાર પંછી સાગર આભૂષણ પુસ્તક ભાવવાચકમાં બુઢાપા સચ્ચાઈ ઘૃણા સમૂહવાચકમાં ગુચ્છા ઝુંડ વર્ગ પરિવાર ગિરોહ આ રીતે તમે વર્ગીકરણ કરશો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ રેખાંકિત સંજ્ઞા કે પ્રકાર જે શબ્દની નીચે રેખાંકિત કરેલો છે તે સંજ્ઞાનો પ્રકાર લખવાનો છે ભગવાન બુદ્ધ અહિંસા કે પૂજારીથી અહિંસા અહીંયા ભાવવાચક સંજ્ઞા છે બીજું છે ચારો કા ગીરો પકડા ગયા ગીરો એ સમૂહવાચક સંજ્ઞા છે સાગર બહુત ગહરા હે સાગર જાતિવાચક સંજ્ઞા છે ચાર ગંગા પવિત્ર નદી હે વ્યક્તિવાચક સંજ્ઞા છે પાંચ બાજારમાં બહુત ભીડ હૈ સમૂહવાચક સંજ્ઞા છે छ आप लड़ाई मत कीजिए लड़ाई भाववाचक संज्ञा है बाद प्रश्न नंबर नौ अपनी राय लिखिए एक आपके पिताजी झूठा बहाना बनाने को कहे तो आप क्या करोगे क्यों अगर मेरे पिताजी मुझे झूठा बहाना बनाने के लिए कहे तो मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि हमें हमेशा सच्चाई का साथ देना चाहिए जब हम एक बार झूठ बोलते हैं तो उस झूठ को छुपाने के लिए बार बार झूठ बोलना पड़ता है सवाल नंबर बे दुकानदार की जगह आप होते तो अपने बेटे को स्कूटर पार्क करने देते क्यों दुकानदार की जगह मैं होता तो अपने बेटे को स्कूटर पार्क नहीं करने देता क्योंकि सब लोगों के लिए नियम वही लागू होते हैं अगर मैं किसी और को स्कूटर पार्क नहीं करने दूं तो मुझे अपने बेटे पर भी वह नियम लागू करना चाहिए और अपने बेटे को भी स्कूटर नहीं पार्क करने दूंगा प्रश्न नंबर दस निम्नलिखित विषयों पर अपने विचार लिखिए एक मोबाइल से लाभ या हानि आप विषय पर लखी शिकाए मोबाइल फोन विज्ञान का एक अद्भुत आविष्कार है जिसने पूरी दुनिया का नक्शा ही बदल दिया है और इसके कारण लोगों की सोचने समझने का तरीका ही बदल गया है दुनिया में सभी के पास आजकल मोबाइल है और वर्तमान में तो मोबाइल फोन को स्मार्टफोन का रूप दे दिया है जिससे इसको मिनी कंप्यूटर भी कहा जाने लगा है क्योंकि जो कार्य एक कंप्यूटर करता है वह सभी कार्य अब स्मार्टफोन में भी हो सकते हैं मोबाइल फोन के कारण हर क्षेत्र में बदलाव आया है चाहे वह व्यापार का क्षेत्र विज्ञान हो या फिर कृषि क्षेत्र मोबाइल के आविष्कार के कारण लोग चलते फिरते दुनिया के किसी भी क्षेत्र में बातचीत कर सकते हैं या फिर वीडियो कॉल करके एक दूसरे को देख भी सकते हैं पुराने ज़माने में जो संदेश पहुंचाने में सप्ताह भर से ज़्यादा का समय लग रहा था आजकल वह संदेश चंद मिनटों में एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है यह सब कुछ सिर्फ मोबाइल फोन के कारण ही संभव हो पाया है मोबाइल फोन के कारण दुनिया में क्रांतिकारी बदलाव तो आए हैं लेकिन साथ ही यह अपने साथ कई दुष्परिणाम भी लेकर आया है मोबाइल के लाभ अथवा फायदे ऑनलाइन पेमेंट करना है सरल कभी भी संपर्क करना है सरल कैमरा से फोटो खींचना ब्लूटूथ की सुविधा ऑनलाइन शॉपिंग इंटरनेट की सुविधा अब मोबाइल के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है दुर्घटना के शिकार बनते हैं युवाओं और विद्यार्थियों में मोबाइल की लत लगना गाना और चैटिंग में जरूरी समय बर्बाद मोबाइल फोन पर गलत तस्वीरें परिवार के साथ कम समय बिताना आपदा गैरलाभ है सवाल नंबर बे आपको कक्षा में पढ़ना अच्छा लगता है या ऑनलाइन जवाब थे मुझे ऑनलाइन से ज़्यादा कक्षा में पढ़ना अच्छा लगता है क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाई करना ज़्यादा नुकसानदायक है ऑनलाइन पढ़ाई में शिक्षक द्वारा बोलने वाले कई शब्द समझ में नहीं आता जिसकी वजह से काफ़ी मुश्किल खड़ी होती है कई बार नेटवर्क चले जाने की बजाय कक्षा में पढ़ना अच्छा लगता है कक्षा में पढ़ाई के दौरान बच्चों के द्वारा प्राप्त प्रश्नों पूछे जाते हैं और शिक्षक अपने हाव भाव से अच्छी तरह से समझाते हैं कक्षा में अध्यापक के द्वारा पढ़ाया गया अच्छे से समझ में आता है और हमें परीक्षा में भी कम पढ़ना पड़ता है इस वजह से मुझे कक्षा में पढ़ना अच्छा लगता है त्यार बाद सवाल नंबर त्रण प्रकृति का संतुलन बनाए रखने के लिए क्या करना चाहिए जवाब था पर्यावरण के संतुलन को बनाए रखने के लिए पौधारोपण आवश्यक है आज वृक्षों को निरंतर कटाई के कारण ही पर्यावरण का संतुलन बिगड़ा है हमें इस ओर सोचना चाहिए तथा हम सबको यह संकल्प लेना चाहिए कि हम वर्ष में कम से कम एक वृक्ष अवश्य लगाए कैसे बचाए पर्यावरण को तो पर्यावरण संरक्षण आमतौर पर पेड़ों और हरियाली के संरक्षण को दर्शाता है लेकिन व्यापक अर्थों में इसका तात्पर्य पेड़ों पौधों पशुओं पक्षियों और पूरे ग्रह की सुरक्षा से है अधिक से अधिक पेड़ लगाए वन्य जीवन और वर्षावन की रक्षा करें कम उपभोग करें दोहराए फिर से उपयोग करें पानी की खपत कम करें सवाल नंबर चार तकनीकों के ज़्यादा प्रयोग से लाभ या हानि विज्ञान और तकनीकी के अभाव में कोई भी देश पिछड़ जाता है और इसके विकसित होने की संभावनाएं कम से कम हो जाती है आज भी दुनिया में बहुत से ऐसे देश हैं जिनका तकनीकी विकास बिल्कुल ही न्यूनतम है विज्ञान और तकनीकी के लाभ शिक्षा स्तर में सुधार स्वास्थ्य के क्षेत्र में बदलाव औद्योगिक उत्पादन में बढ़ोतरी खाद्य उत्पादन में बढ़ोतरी जीवन स्तर में सुधार कृषि की स्थिति में सुधार व्यापार में विकास विज्ञान और तकनीक के नुकसान समय की बर्बादी प्रदूषण का स्तर बढ़ा ग्लोबल वार्मिंग वृद्धि हुई तकनीकी से लोगों

આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેક નો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો